लोकसभा के उम्मेदवार डॉक्टर सन्तुराव हंबर साहब और विधानसभा के उम्मीदवार जीतेश जी हमका सरकार जन्ना अभी विनंती करते पवन कल्याण कर जी हम स्वागत करावा पवन कल्याणजींची होती मी तर आनंद वाटतो तो भारताचा विकास सफाने होत आहे पेशून चालणार नाही या विकासाची नोंद सरकारने आमच्या महिला भहिणीच्या करता पैसे दिले ज्या सरकारने आमच्या शेतकऱ्यांना मदत केली आणि शेतकऱ्याचा किमान आधारभूत किमतीवर खरेदी करणं तथा खरेदी सेटोषवर केलं मला सांगा आज शेतकरी महिला तरुण या सगळ्यांसाठी काही प्रशिक्षणाची योजना काम त्यांनी दिलंय आठ हजार दहा हजार पर्यंत आमच्या तरुण मित्रांना सुद्धा आता काम देण्याचं काम कोणी करत असेल आमचे या ठिकाणी असलेले मुख्यमंत्री एकनाथ दे, शिंदे देवेंद्रजी आणि त्या ठिकाणी अजित दादा हे तिघांचं आमचं महायुती आहे भगवान जय शिवाजी जय महाराज

मैं मराठी बोलने का प्रयास कर रहा हूं क्योंकि मैं क्योंकि मैं इस भाषा का सम्मान करता हूं कोई तो तो गलती हो जाए तो उसके लिए मैं क्षमा प्राप्ति हूं मैं मराठी बोलता ना चुक मैं मराठी बोलता ना चुक क्षमा कर पांडुरंगा परंपरा महाराष्ट्र में आया हूं मराठा वीरों की धरती को नमन करने तो नमन करने आया हूं बीजेपी और शिवसेना से वो भी बाला साहेब ठाकरे जी की शिवसेना के विचारों पे चलने वाला व्यक्ति हूं सेना और जनसेना दोनों तो ही सनातन की रक्षा के लिए समर्पित सेनाएं सेनाएं हैं बाला साहेब है ठाकरे जी को मैं नमन करना चाहता हूं बाला साहेब ठाकरे जी से मैंने सीखा निडर होकर अपनी बात रखना बेबाक रहना अपने सिद्धांतों पे अड़िग रहना बिना किसी लोग मैं पिछले दशक में जब मुड़कर देखता हूं तो मुझे दिखाई देता है आर्टिकल तीन सौ सत्तर के बाद का कश्मीर राम मंदिर से शोभावान अयोध्या विश्व पटल पर चमकता हमारा तिरंगा भारत के हर कोने को जोड़ते हाईवे हर गांव में पहुंची सड़क एनडीए के 25 करोड़ भारतीयों को गरीबों से गरीबी से उबारा है एनडीए सरकार ने इन दस वर्षों में चार करोड़ किसानों को फसल बीमा योजना का लाभ दिया एनडीए सरकार ने लगभग 12 करोड़ का